तो जी गाइस, ये हल्दी, अदरक, दालचीनी, इलायची, काली मिर्च और जो है वो लौंग, इन सब 6 चीज़ों को आपने अगर 1 कप पानी में आप बॉईल कर दें कि वो हाफ़ रह जाए, तो ये बच्चों को आप आजकल दे सकते हैं। खांसी, फ्लू और जो नाक बंद होता है, कंजेशन होती है, क्योंकि जब से ये दुबई में बारिशें हुई हैं, उसके बाद से हर दूसरे हफ्ते बच्चों को ये खांसी और फ्लू होता रहता है, जो कि मेरे ख्याल में अब दवाइयाँ भी असर नहीं करती कि उनको आराम नहीं आता। सो ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। ये मेरा बेसिकली कोई फूड चैनल नहीं है, लेकिन मुझे लगा कि ये एक अच्छी चीज़ जो है वो आपके साथ शेयर करनी चाहिए, क्योंकि जितनी मेडिसिन देंगे उतने उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। तो क्यों ना आप ये होम रेमेडी अपनाइए, ताकि आपके बच्चे को जल्दी आराम है और इसका कोई नुकसान भी नहीं है। और अच्छा सोचें और दूसरों के लिए अच्छा कीजिए, ताकि आपकी लाइफ में भी सब कुछ अच्छा अच्छा हो। अपना ख्याल रखिए और बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह हाफ़िज़।